देखिए जाके मैं पूरा हम लोग बोल्डर है लोडर में देखिए दारे हमारे गाड़ी को टोकन करते हो रही है। देखिए हमारे पीछे देखिए आप लोग ट्रैक्टर है उसमें हम लोग खींच के जाना है वो देखिए। और आता का दबा लग की जब दबा लगा जब पूरा सीमेंट है उसमें अभी उस गाड़ी का ब्रेक डाउन हो गया गाड़ी। देखिए गाड़ी हमारा उठ नहीं रहा है, अगर तो पूरा उठ रहा था इसलिए हम लोग बोल रहा शिफ्टिंग किया। देखिए लोडर में हम लोग दबा के लाइट कीजिए दबा के। ये रहा मेरा हेल्पर। देखिए अब खींच कर हम ला रहे हैं ऊपर तरफ खींच को। और एक लाइक करना फ्रेंड।